एक छोटी सी सफ़ेद बिल्ली थी जिसका नाम मौरी था। वो गली के कोने में अकेली रहती। बचपन में माँ और भाई बहन बिछड़ गए थे। भूख और ठंड से कांपते हुए वो अक्सर कचरे के डिब्बे में खाना ढूंढती। बच्चे उसके साथ खेलते तो सही, पर कोई उसे अपने घर नहीं ले जाता। बरसात की रातें उसके लिए सबसे दर्दनाक होती। भीगी ज़मीन पर वो सिकुड़ कर बैठ जाती। फिर भी उसकी मासूम आंखों में उम्मीद की एक किरण चमकती रहती कि शायद कोई इंसान उसे प्यार दे और हमेशा के लिए अपना ले। आगे की कहानी के लिए सब्सक्राइब करें।